हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लेट्स फन टेक। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एक TWS ईयरबड्स के कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाला हूं और उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। सो इस वीडियो के एंड तक बने रहें और इसकी सारी स्टेप्स को केयरफुली फॉलो करें, तभी आप अपने ईयरबड्स को प्रॉपरली सही कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये ईयरबड्स है बोट एयरडॉप्स 441। सो इसमें प्रॉब्लम क्या है कि जब भी मैं इस ईयरबड्स को कनेक्ट करता हूँ तो ये प्रॉपरली कनेक्ट तो हो जाती है, बट मैं जो सॉन्ग प्ले करता हूँ तो इसमें कोई साउंड सुनाई नहीं देती है। दोनों में से किसी ईयरबड्स में मुझे इसकी साउंड नहीं सुनाई देती है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। सो इस वीडियो के एंड तक बने रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले मैं आपको दिखा दूं एक्चुअल में प्रॉब्लम हो क्या रही है। तो पहले मैं एक सॉन्ग इसमें से प्ले करता हूं, तो आप देख सकते हैं कि ये सॉन्ग यहाँ प्ले हो रही है और यहाँ मैं माइक को इसके पास में रख देता हूँ जिससे आपको पता चले आप ये माइक है जो कि वर्किंग कंडीशन में है। ओके, तो अब आप यहाँ देख सकते हैं जैसे कि यही कनेक्टेड है और यहाँ से मैं इसे प्ले पॉज करता हूँ। देख सकते हैं कि ये यहाँ से प्ले पॉज हो रही है, बट जब प्ले हो रही है तो इसकी कोई साउंड आपको यहाँ सुनाई नहीं दे रही होगी। तो आप देख सकते हैं। तो इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहला स्टेप है कि आप इसे एक बार डिस्कनेक्ट करके फिर से कनेक्ट करने की कोशिश करें। चलिए, मैं यहाँ से इसे डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और इसे मैं फिर से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो चुकी है और फिर भी इसमें कोई साउंड मुझे सुनाई नहीं दे रही है। और जब मैं इसे डिस्कनेक्ट करता हूँ तो ये साउंड ओके। तो आप जैसे आपने देखा कि मैं इसे फिर से कनेक्ट करता हूँ और फिर से प्ले करता हूँ। अभी तो कहाँ अब कनेक्टेड है और फिर से मैं इसे प्ले करता हूँ तो यहाँ कोई साउंड सुनाई नहीं दे रही है। सो फ्रेंड्स, इसे सॉल्व करने के लिए आपको इसे एक बार अनपेयर करना है। ओके, और यहाँ से आप इसे अनपेयर कर दें तो ये अनपेयर हो चुकी है और फिर से मैं इसे कनेक्ट करके देखता हूँ और जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये कनेक्ट हो चुकी है। मैं इसी पे कर देता हूँ, ये कनेक्ट हो चुकी है और आप इसे प्ले करके चेक कर लें कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। तो देखिए, साउंड आपको सुनाई नहीं दे रही है। मैं यहाँ से वॉल्यूम को भी आप देख सकते हैं फुल है, बट कोई साउंड नहीं सुनाई दे रही। तो नेक्स्ट स्टेप आपको परफॉर्म करना है। तो सबसे पहले आपको इसे इसके चार्जिंग केस में रखना है। चार्जिंग केस में रखना है और इसे क्लोज करके फिर से इसे कनेक्ट करके देखना है। ये कनेक्ट हो चुका है और एक बार फिर से ट्राई करके देखना है कि अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं। तो आप देख सकते हैं अभी भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है। तो नेक्स्ट स्टेप आपको परफॉर्म करना है। आपको अपने ईयरडॉप्स को रीसेट करना है। तो इसे रीसेट करने की तरीका आपको इस यूजर मैनुअल में दिया गया है। तो ट्रबल शूटिंग में आप देख सकते हैं कि फैक्ट्री रीसेट कैसे करना है। ये आप देख सकते हैं इसको किस तरह से रीसेट करना है। तो आप जरूर इस यूजर मैनुअल को पढ़ें। अब आपको इसे रीसेट करना है। इसे रीसेट करने के लिए आपको इस पे ट्रिपल टैप करना है, दोनों पे ट्रिपल टैप करना है। 1 2 3।
देख सकते हैं ये रीसेट हो चुकी है और यहाँ से डिस्कनेक्ट भी हो चुकी है। अभी इसका रीसेट का पूरा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। रीसेट करने के लिए आपको इस केस को बंद करना पड़ेगा। ओके, सो फ्रेंड्स, अब आपको इसे फिर से ओपन करना है और इसे फिर से कनेक्ट करके देखना है। तो आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो चुकी है और अब मैं यहाँ से साउंड प्ले करके देख लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ से तो अब आप देख सकते हैं अब ये प्रॉपर्ली साउंड इसमें आ रहा है। तो अब देख सकते हैं ये प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है। ओके, यहाँ से मैं इसे पॉज कर सकता हूँ, यहाँ से प्ले कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और ऐसे ही वीडियोस रेगुलर देखते रहने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रही है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।